सेंटी होता है। अच्छा पूरी में 50 सेंटी। ये जो है 70 सेंटी का आता है। बहुत बोलता है अरबी में। ये भी 70 सेंटी है। इसमें कोई भी खल्लात हो, आईडी हो, चाहे कोई भी हो, लग जाता है। और मेरा है कि जो मकान है 30 सेंटी के ऊपर आना चाहिए। ओके 30 सेंटी, ये भी सेम है। और ये इसके मिजान से लगा दो ये संदूक कुछ सामान वामान रखने के लिए, ये फेरी वगैरह गहने वगैरह, हैंड वाश, हैंड साबुन, कुल्लू लगाने के लिए। और ये सामान वामान है, खोल के रख सकता है। हाइड्रोलिक है, ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। ये देखो ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। ये है, इसको मुझे नहीं लगता है कुछ डाउट हो गया है, इसका मुझे नहीं है। और अभी ये कार्रवाई काम कर रहा है इसमें। और क्या है, दस्ता मकान तो बाद में दिखा सकते हैं, बन जाता है।